close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. वेलकम टू हमदान कैटल फार्म एंड पलाई सेंटर। उम्मीद है कि तमाम दोस्त आप खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको अपने सामान में रखे, आपकी रोज़ी आपके रिस्क में बरकतें अता फरमाए। तो फ्रेंड्स, ये बछड़ी है, न्यू एंट्री है, ये बहुत तंग कर रही है और ये एक जगह पे टिकी नहीं रही। तो इफ्तिखार साहब हैं, सैयद अदील इफ्तिखार साहब, ये उनकी है। और बेसिकली जो है ना, ये रिंगर खान से हैं और ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, अमेरिका में होते हैं। और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक अदील इफ्तिखार साहब के नसीब में करें और जिस मकसद के लिए उन्होंने ये मछली परचेज़ की है उन्हें इस मकसद में कामयाबी अता फरमाए। ये कुछ ये नई है फार्म पे, इसलिए थोड़ा तंग कर रही है। 161 kg, 161 kg। चलो जी, माशाल्लाह 161 kg है जी लाइव वेट।